अक्सर देखा जाता है कि सर्दी के दिनों में या बरसात के दिनों में सर्दी जुकाम बहुत जल्दी होने लगता है। अधिकतर लोग, कुछ लोग तो ऐसे हैं कि जिन्हें ज़रा भी वातावरण के परिवर्तन से सर्दी जुकाम बुखार ये सब चीज़ें शरीर में उत्पन्न हो जाती हैं। इनके लिए एक सरल सा उपाय है अश्वगंधा की चाय। इस अश्वगंधा के बारे में आज के समय में भारत में लगभग सभी लोग जानते हैं। कुछ लोग इसको दूध के साथ लेते हैं, कुछ घी के साथ लेते हैं, कुछ पानी के साथ भी लेते हैं। सभी तरीके से लाभप्रद है। इसके अलावा एक दूसरा प्रयोग और है जिसमें कि आप इसको अश्वगंधा की चाय बना सकते हैं। अश्वगंधा की चाय बनाना कोई विशेष प्रयोग बना की रीति नहीं है। केवल साधारण तरीके से ही दूध, 1 कप दूध, 2 कप पानी, 1 चम्मच अश्वगंधा पाउडर इसलिए कि ये आसानी से पाउडर मिल जाता है। लकड़ी यदि उपलब्ध है तो लकड़ी का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको जो है किसी बर्तन में डाल के गैस पर गर्म होने के लिए रख दीजिए। धीमी आंच में गैस को सिम कर दीजिए और मंद आंच में जो इसमें 2 कप पानी मिलाया गया है इसको आप 2 कप पानी मिलाया गया है इसको आप जो है जला दीजिए। जब 1 कप दूध बचे तो इसको जो है सुबह ब्रेड टी की तरह इसका इस्तेमाल करें। इससे आप देखेंगे कि 8-10 दिन के बाद ही आपको जल्दी सर्दी जुकाम और ये खांसी आना बंद हो जाएगी। छोटी मोटी वातावरण के परिवर्तन में बुखार वगैरह आसानी से नहीं आएगा। इसके अलावा ये प्रयोग उन लोगों के लिए भी लाभप्रद है जिन लोगों के चेहरे पर मांस नहीं चढ़ता है, जैसे कि दौड़ने वाले लोग, रेसर, अधिक परिश्रम करने वाले लोग। वो शरीर से पूर्णतः स्वस्थ हैं लेकिन फिर भी वो महसूस करते हैं कि हमारे चेहरे पर चमक नहीं है। वो लोग भी यदि इसको निरंतर 30 दिन तक इस्तेमाल करें तो उनके चेहरे पर एक चमक आ जाएगी। चाय बनने के बाद ये पीने में थोड़ी सी कड़वी होती है क्योंकि अश्वगंधा का स्वाद थोड़ा कसैला होता है। यदि शुगर नहीं है व्यक्ति को तो उसमें जो है चीनी मिला सकता है। यदि शुगर है तो उसमें नमक ज़रूरत के हिसाब से मिला लो स्वाद के लिए और आप इसे पी सकते हैं। कुछ लोग कहेंगे कि स्वाद अच्छा नहीं है। एनर्जी ड्रिंक के नाम पे मार्केट में बहुत सारे ऐसे ड्रिंक्स आते हैं जो स्वाद में बहुत ही कड़वे और कसैले होते हैं, लेकिन उसमें एहसास होता है कि ये एनर्जी ड्रिंक है। इसे भी एनर्जी ड्रिंक ही समझिए और इस्तेमाल कीजिए। धन्यवाद। इससे होने वाले लाभ परिणाम को कमेंट बॉक्स में सूचित करना है। धन्यवाद।